आज मेरे पास जो प्रोडक्ट है वो काफ़ी पॉपुलर है, ब्रश रिंजर या ब्रश क्लीनर, कुछ भी कह लो। इस प्रोडक्ट का साइज काफ़ी कॉम्पैक्ट है, बट फिर भी मुझे ये कन्वीनियंट लग रहा है, स्पेशली फॉर व्हेन जब आपको क्विकली ब्रश क्लीन करना हो विद द क्लीन वाटर। ऑफ कोर्स इसके साथ एक और कंटेनर पानी का रिक्वायर्ड होगा स्पेशली मुझे, बट ये यूजफुल है। तो चलो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए डू वॉट एवर यू वॉन्ट टू डू मैन, लेकिन उससे पहले कृपया इस वीडियो को लाइक करें।